वर्तमान समय में जिन लोगों के खांसी हो रही है, ऐसा प्रतीत होता है कि सामान्य उपचार से या अस्पताल के उपचार से भी उनके 15-15 दिन तक खांसी मिट नहीं रही है। ऐसा लगता है कि कोरोना का नया वेरिएंट आ चुका है। लेकिन दोस्तों, कैसी भी खांसी हो, उसको मिटाने के लिए आपको मैं एक सामान्य और बहुत ही अचूक उपचार बता रहा हूँ। आप उसको निश्चित करें। आपकी खांसी उस उपचार से या उस उपाय से निश्चित रूप से बहुत जल्द मिट जाएगी। आपको करना क्या है, अदरक का रस निकाल करके मिक्सी में पीस के उसको निचोलें और उसका रस निकाल लें। 50 ग्राम अदरक का रस ले लें। उसको किसी स्टील के बर्तन में इतना गर्म करें कि उसमें उबाल आ जाए और उसको नीचे उतार लें। 50 ग्राम अदरक के रस में 50 ग्राम शहद नीचे उतारने के बाद मिला लें। यह जो 100 ग्राम की मात्रा हो गई आपके पास, इसको दिन भर में 4 खुराक करके या 5 खुराक करके इसको पी लें। आप देखेंगे कि इस उपाय से या इस उपचार से आपके दिन भर में खांसी मिट जाएगी। और अगर नहीं मिटती है तो आप यह उपाय 1 दिन या 2 दिन और कर लें। आपकी खांसी निश्चित रूप से चली जाएगी, चाहे कैसी भी खांसी हो। और इसको अधिक से अधिक शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इसका लाभ ले सकें।